हम जरूर आएंगे उसी पुराने अंदाज में। बादल छा जाने से सूर्य का अस्तित्व खत्म नहीं होता। हम जरूर आएंगे उसी पुराने अंदाज में। बादल छा जाने से सूर्य का अस्तित्व खत्म नहीं होता। हम जरूर आएंगे उसी पुराने अंदाज में। बादल छा जाने से सूर्य का अस्तित्व खत्म नहीं होता।